हेलो फ्रेंड्स, कुक बुक बाय मॉम में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ गर्मा गर्म धनिए के पकोड़े की रेसिपी। अगर आपको जानना है ये पकोड़े मैंने कैसे किस तरीके से बनाए तो वीडियो पूरा देखना। सबसे पहले यहाँ पे हमें धनिया लेना है। धनिया का प्रमाण आप अपने हिसाब से ले सकते हो, जितने पकोड़े आपको बनाने हैं वैसे आप धनिया का प्रमाण ले सकते हो। उसे अच्छे से साफ करके धो के बारीक काट देना है। उसके बाद एक बारीक कटी हुई प्याज, 3 से 4 बारीक कटी हुई मिर्ची, बेसन आप यहाँ पे 200 ग्राम ले सकते हो। जितना आपने धनिया लिया है वो हिसाब से आपको बेसन लेना होगा। 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 छोटी चम्मच हल्दी, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच चाट मसाला, नमक को स्वाद अनुसार लेना है। पहले अच्छे तरीके से पूरे मसाले को मिक्स करना है। उसके बाद हम धीरे धीरे थोड़ा पानी डालेंगे। मसाले पूरी तरीके से घुल चुके हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी डाल के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो और भी पानी थोड़ा सा डाल सकते हो, पर यहाँ पे हमने थोड़ा ही पानी डाला है। अगर आप चाहो तो इसमें और थोड़ा बेसन भी ऐड कर सकते हो। मसाले अच्छे तरीके से घुलने के बाद यहाँ पे हमने मिक्सचर को 10 मिनट के लिए रख दिया है। उसके बाद हमने पकोड़े बनाना स्टार्ट किया। यहाँ पे ऑलरेडी तेल गरम हो चुका है, उसमें हमने पकोड़े डाल दिए हैं। हमेशा याद रखिए कि पकोड़े को हमें स्लो गैस पे ही पकाना है। फास्ट गैस में वो बाहर से जल जाएगा और अंदर से वो कच्चा रह जाएगा। आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कुक बुक बाय मॉम को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।